एक पुराने पेड़ पर एक छोटी चिड़िया रहती थी। उड़ना उसका सपना था। एक दिन तेज हवा चली, उसका पंख टूट गया। बाकी चिड़ियां उड़ गईं, लेकिन वो वहीं रह गई, खामोश, अकेली। हर दिन वो कोशिश करती रही, दर्द सहती रही। एक सुबह वो फिर से उड़ पाई, कमजोर सही पर हिम्मत से। जो गिरकर भी कोशिश करता है वही सच में मजबूत होता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें।